آداب ناظرین، آئی این ڈی ٹوڈے کے خبرنامے میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ ہر خبر ہے خاص، ان خاص خبروں میں سے ہم نے آپ کے لیے کچھ سمیٹ کر لائی ہیں کچھ خاص خبریں، دیکھتے ہیں یہ خبرنامہ۔ ریاستی گورنر ٹی سندراجن نے ورنگل میں انڈین ریڈ کراس کی سرگرمیوں کا جائزہ لیا اور اس کے اجلاس سے خطاب کیا۔ گورنر نے کہا کہ مصیبت زدگان کی مدد کرنا سب سے بڑی عبادت ہے، چنانچہ لوگوں کو رضاکارانہ طور پر ریڈ کراس کی سرگرمیوں میں حصہ لینا چاہیے۔ گورنر سندراجن ورنگل کے ایک روزہ دورے پر آئی ہوئی تھی۔ This center is equipped with what all the necessary equipments for a blood bank, for a Janaushadh and for a thalassemia center, and this has fulfilled all the need of the patient. So I really congratulate this center as a role model center. I am thankful to the Prime Minister who has introduced the Janaushadh medical shops. Here they told, when I asked the price of a tonic, the price which was mentioned was 90 rupees, and the price for which the it is sold for the patient is for 25 rupees. So that's the beauty of the Janaushadh medical shops. They top the list, no? They top the number. Yes. So congratulate, because as he said, as the chairman of the Red Cross Society said, before November 1st, the Red Cross members number was 10,000. Now it has crossed 1 lakh. As he mentioned here, it is not a message to our state, it's not a message to other states, it's not a message to the nation. It's a message to the International Society of the Red Cross. دوائیں بنانے میں دنیا بھر میں مشہور ملک سوئٹزرلینڈ کے اشتراک سے اس بار بین الاقوامی کانفرنس بایو ایشیا 2020 کا 17-19 دسمبر حیدرآباد میں انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے۔ پرنسپل سیکرٹری انڈسٹریز جیش رنجن اور سوئٹزرلینڈ کی کونسل جنرل سلوانا رنگیلی فرے نے آج ایک پریس کانفرنس میں یہ بات بتائی۔ انہوں نے بتایا کہ اس کانفرنس میں مختلف ممالک کی دوا ساز کمپنیوں کے نمائندے شریک ہوں گے۔ سلوانا نے بتایا کہ سوئٹزرلینڈ اپنی پیداوار کی ایک تہائی دوائیں بیرون ممالک کو بھیجتی ہے اور اس کی بیشتر آمدنی کا انحصار اسی پر ہے۔ Coupled with the ease of doing business and policies to attract and retain talent, makes Switzerland the breeding ground for cutting-edge technology and solutions. Switzerland's healthcare ecosystem comprises over 1,400 companies, employing almost 60,000 professionals and generating 50.8 billion Swiss francs revenue in 2018. The Swiss medtech industry contributes to 2.3% of the country's GDP. The Swiss biotech industry alone is home to 312 companies, generating a revenue of 4 billion Swiss francs, while investing yearly over 1.5 million Swiss francs into R&D, research and development. And India offers world-class facilities for the pharma segment. Established competencies in medtech manufacturing and is an emerging center for novel diagnostics. India has shown tremendous growth in hospital infrastructure, technology, development, and is a global hub for international medical tourism. The domestic healthcare market is showing a strong uptick, expected to be $373 billion by 2022. For that, Switzerland looks at India as a strategic partner in health tech. Hyderabad, being one of the prominent hubs in life science and health tech, has been an attractive ecosystem for us to engage with. There is an increasing interest from innovation centers,
startups and universities in Switzerland to engage with India. All three of these segments are ably represented at BioAsia 2020, which brings together diverse entities under one roof. As a country partner, Switzerland HealthTech representatives look forward to the opportunities to garner significant one-to-one interaction with Indian global companies and key opinion leaders. For startups, the aim is to engage with drug development and product design services to achieve faster, safer, and safer drugs devices in niche markets. Knowledge exchange and academia industry collaborations for product development, design modification, and research collaborations are also engaged. On the other hand, for government representatives, BioAsia gives the opportunity to engage with Indian governmental and non-governmental agencies that work on digital health initiatives, the frameworks and privacy policies, and their larger integration into existing healthcare setups for effective low-cost healthcare delivery. And for innovation centers, BioAsia Startup Showcases helps identify collaboration hubs and technologies that will have a maximum impact on the best practices for advancing innovation. In addition, the innovation hubs look for startup exchanges to truly foster international contacts. BioAsia could also offer potential ideas, technologies, experiences that could offer efforts and initiatives undertaken by our Swiss Agency for Development and Cooperation for safer and sustainable manufacturing in the pharma sector. And lastly, cantonal representatives are interested in leveraging BioAsia for investment opportunities in Switzerland. Indian companies can invest into Swiss cantons to avail of the manufacturing facilities and specialized technologies, a win-win for India and Switzerland alike. And in a nutshell, we are bringing a holistic representation of the Swiss health tech ecosystem spanning from corporates to startups to academia to inventors. We are eager to collaborate with the key players in India and pursue new solutions today for tomorrow. Thank you. Thank you, Silvana. Varu, last lo cheppindi, today for tomorrow. That is also the theme for this year's BioAsia. Today for tomorrow. So, BioAsia 2020 gurichi, meeru inka edana elsewhere ante edana adagalsindiga ante ippudu meeru maatladavachu. Meeru Silvana garini, nannu ma director life sciences tarvata MBTS IIC ఎవరిని అయినా ఈ బయోఏషియాకి సంబంధించిన ఏదైనా అడిగేది అంటే ప్లీజ్ ప్లీజ్ ఆస్క్. త్రీ కైండ్స్ ఆఫ్ ఫీడ్బ్యాక్ ఈస్ అవైలబుల్, త్రీ కైండ్స్ ఆఫ్ డేటా పాయింట్స్ ఆర్ అవైలబుల్. వన్ ఈస్ దట్ ద పార్టిసిపెంట్స్ హూ కేమ్, వాట్ వాజ్ దేర్ ప్రెషర్, అండ్ వన్ ఇంపార్టెంట్ ఇండికేటర్ ఈస్ దట్ ద పార్టిసిపెంట్స్ హూ కేమ్, హూ పుట్ అప్ దేర్ స్టాల్స్, are they coming again and again? Suppose they came once, they had a dissatisfactory experience, nothing came out of it, it was a waste of time, then we will not see them again. So on that count, we have found that from the corporates, from the startups, from regulators, etc., the sentiment is very, very positive. They, most of them, see, if you, when you come in February to the stalls, any exact, you remember. So there are 200 companies today. When you take a list, who are these 200 companies, you will find that they come from 18 different countries. I mean, there is no single cluster. Many people have happened initially through BioAsia. They came to BioAsia, they felt attracted, they liked the policies, they liked the ecosystem, and they chose to manufacture. Now the first interaction happened. Lonza came to BioAsia, liked us in 2008, and then they chose to set up their manufacturing later on. But there are many such examples. I mean, Lonza is, because it's a Swiss company which came. The third important segment is
the startups? Are they getting business? Because many startups, when they come to such events, their whole intention is that they should get some business from corporates. So there are two events which are important for startups who are in life sciences. One is BioAsia, and there is one more event which happened, which is organized by the ICICI Knowledge Park, IKP. What is that called? What is that? IKMC. IKP Knowledge Millennial Conference. But the number is rising. 3 years ago, it was only 5%. Today, it has gone to 15%. ముందు బయో ఏషియా గురించి తెలుసుకోండి, తర్వాత చాలా మంది ఫార్మాసిటీ గురించి అడగవచ్చు. ఫార్మాసిటీలో స్టేటస్ ఉంది, ఎప్పుడు అలాట్మెంట్ చేస్తారు, అవన్నీ చెప్పగలను. బట్ ఫస్ట్ బయో ఏషియా కంప్లీట్ చేద్దాము, తర్వాత ఇంకా ఏదైనా మాట్లాడేది ఉంటే మనం నెక్స్ట్. యాక్చువల్ స్టార్టప్స్ కాల్ ఫర్ అప్లికేషన్, బెస్ట్ 100 విల్ బి గివెన్. Unfortunately, not fortunate at the moment. But I'll have to talk to my age group in Berlin. Because recently, yeah. And there are always different reasons to open a consulate. So, who knows, maybe in the future. Okay, I take that. Thank you. गाजी किडनी सेंटर एंड मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, गुर्दे और बवासीर के इलाज का 40 साल मशहूर हॉस्पिटल, जहां हजारों पेशेंट्स क्योर हो चुके हैं. डॉक्टर हुसैनी इंटरनेशनल नेशनल अवार्ड विनर और दूसरे डॉक्टर्स और लेडी डॉक्टर्स की जेर खिदमत गुर्दे के तमाम अमराज का मुकम्मल ट्रीटमेंट किया जा रहा है. गुर्दे फेल हो चुके हों, डायलिसिस करवा रहे हों, याद रखिए डायलिसिस कोई इलाज नहीं, इससे 1% भी गुर्दे रिकवर नहीं होते. हाँ, डायलिसिस टेम्पररी रिलीफ दे सकता है, लेकिन हमारे ट्रीटमेंट से गुर्दे फिर से फंक्शन में आ सकते हैं. गुर्दे श्रिंक हो गए हों या सिस्ट हों, गुर्दे की पथरी हो, कैसी भी गुर्दे की तकलीफ हो, या पाइल्स यानी बवासीर, चाहे ब्लीडिंग हो या कोम, बगैर ऑपरेशन मुकम्मल क्योर ट्रीटमेंट का एक ही सेंटर, गाजी किडनी सेंटर, DLRL मेन रोड, ऑपोजिट विकास हाई स्कूल, चंद्रायन गुट्टा, हैदराबाद. सेल 9966930824 या 9391326261. गुज़िश्ता तुकाराम गेट से लापता एक नौजवान लड़की की नाश जो हुसैन सागर तालाब में पाई गई थी और जिसे गांधी हॉस्पिटल के मुर्दे खाने में महफूज रखा गया था, उसके विरसा के हवाले कर दिया गया. बताया जाता है कि वेस्ली कॉलेज के 18 साल तालिबा रानी 21 नवंबर को कॉलेज जाने के लिए घर से निकली थी, मगर वापिस नहीं हुई. 23 नवंबर को रामगोपाल पेट पुलिस को नाश मिलने की इत्तला मिली थी. अपनी नाश को मुर्दे खाने में महफूज रखवा दिया गया था. इब्तदन उसके खानदान वालों ने उसकी नाश पहचानने से इनकार कर दिया था, लेकिन जब दोबारा उसकी नाश दिखाई गई तो उन्होंने उसके पैदाइशी निशानात से उसकी शिनाख्त कर ली. अजीमतर हैदराबाद में गुज़श्ता 3 दिन से सर्दी की लहर पाई जाती है. सुबह के औकात में भी दर्ज हरारत 19 डिग्री और उसके आसपास रह रहा है. मौके में मुसलमियात के मुताबिक आइंदा 2-3 दिन के दौरान रात के औकात में दर्ज हरारत में 2-3 डिग्री गिर जाने का अम्कान है और दिसंबर के तीसरे हफ्ते में ये बामे उरूज को पहुँच जाएगी. श्रीरंगमपल्ली शहर का सर्दतरीन इलाका समझा जा रहा है, जहाँ दर्ज हरारत 14 डिग्री से भी गिर चुका है. शाहनगर के शरणपल्ली के पास जहां 10 दिन खबल दिशा की अस्मत रिजी हुई थी, आज दोपहर ट्रैफिक एक हादसे में 3 अफराद जख्मी हो गए. बताया जाता है कि एक ऑटो रिक्शा पीछे से लारी में घुस पड़ा. ऑटो में सवार लड़की और उसके 2 बच्चों को मुकामी अवाम ने बाहर निकाला. इन तमाम को करीबी हॉस्पिटल में शरीक करवा दिया गया है. रचाकुंडा पुलिस की खसूसी टीम ने सरुनगर में फहाशी के अड्डे पर धावा करके 2 दलालों और 3 ग्राहकों को गिरफ्तार कर लिया है, जबकि 2 खवातीन को अड्डे से बचाया गया. तफसीलात के मुताबिक पुलिस को इत्तला मिली थी कि PNT कॉलोनी के करीब एक मकान में फहाशी का अड्डा चलाया जा रहा है, जो कि साइकिल नामी एक शख्स
माहिया खान की मदद से चला रहा था। उसने आंध्र प्रदेश की लड़कियों को ला लिया था और ग्राहकों से 3,000 और 5,000 के एवज दावत अय्याशी दे रहा था। गिरफ्तार शुजात को पुलिस श्रीनगर के हवाले कर दिया गया है। कुमार अभिम आसिफाबाद के सुप्रीम पुलिस मल्लारेड्डी ने बताया कि जैनूर मंडल में सड़क पर अशिया बेचने वाली खातून की असमत रेजी के वाकई की तेजी के साथ तहकीकात जारी है और अंदरून एक हफ्ता मुलजमीन के खिलाफ चार्जशीट दाखिल कर दी जाएगी। उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि मुतासरा खातून का नाम बदल कर समता रखा गया है। उन्होंने बताया कि पुलिस पहले ही तमाम शवाहद जमा कर चुकी है। सुप्रीम पुलिस ने बताया कि वो खुद इस वाकये की तहकीकात की निगरानी कर रहे हैं। वाज़ेह रहे कि 31 साल खातून का जिसका ताल्लुक जैनूर मंडल से था, 3 नौजवानों ने बलात्कार किया था और फिर उसका गला काट दिया था। पुलिस ने इन तीनों मुलजिमों को गिरफ्तार कर चुकी है। कांग्रेस के फ्लोर लीडर भट्टी विक्रमाका ने मुतासरा खातून को इंसाफ दिलाने की मांग की। उन्होंने मुतासरा खानदान के अरकान से भी मुलाकात की। इस मौके पर अरकान असेंबली डी श्रीधर बाबू, लक्ष्मी रेड्डी और दूसरे भी उनके हमराह थे। मीडिया से बातचीत करते हुए भट्टी विक्रमाका ने कहा कि अब तक TRS का कोई MLA और ना ही TRS का कोई लीडर महलू खातून के अरकान खानदान से मुलाकात नहीं की। आंध्र प्रदेश में प्याज की कीमतों में इजाफे पर BJP के लीडर लंका दीनाकर ने रियासती हुकूमत पर जमकर तनकीद की और कहा कि अगर हुकूमत अगस्त में ही स्टॉक कर लेती तो आज ये सूरत हाल नहीं होती। उन्होंने कहा कि अगस्त के मुल्क भर में प्याज का बहरान चल रहा है। उन्होंने बताया कि रियासती हुकूमत की दरखास्त पर मरकजी हुकूमत मिस्र से 1.5 लाख टन प्याज मंगवा रही है और 20,000 टन की पहली खेप आइंदा हफ्ते आंध्र प्रदेश को पहुंच जाएगी। टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स, अगर आप टेक्नोलॉजी के दौर में रहते हुए टेक्नोलॉजी से दूर हैं तो सोचिए मत, आइए एक बार खिदमत का मौका दीजिए। हमारे यहाँ ब्रांडेड कंप्यूटर्स डेल, HP, लेनोवो, लैपटॉप एक्सेसरीज उम्दा क्वालिटी नहायत ही वाजबी दाम पर दस्तियाब है। स्कूल, कॉलेज, कॉर्पोरेट ऑफिस वगैरह में बल्क क्वांटिटी में सप्लाई की जाती है। इसके साथ साथ हमारे यहाँ माहिर टेक्नीशियंस की निगरानी में रिपेयर की सहूलत भी मौजूद है। अगर आप अपने घर, दुकान, सोसाइटी, स्कूल वगैरह को सेफ और क्राइम फ्री बनाना चाहते हो तो इंस्टॉल कीजिए CCTV कैमरा जो HD क्लियरिटी के साथ दस्तियाब है। गुज़िश्ता 10 साल से मुल्क भर में अपनी इन तमाम खिदमात को जारी रखते हुए आपके एतमाद को बरकरार रखने वाला नाम टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स, विजयनगर कॉलोनी बेसाइड रियान होटल हैदराबाद, डायरेक्टर सैयद राशिद अली, फोन 9849715954। टॉप लोकसभा में खवातीन पर मजालिम से जुड़े वाकयात में मुलविस अरकान की तादाद में इजाफा हुआ है। एसोसिएशन ऑफ डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स की रिपोर्ट में बताया गया है कि 2009 में इनकी तादाद 17 थी जो 2019 में बढ़कर 19 हो गई है। इस साल पार्लियामानी चुनाव में हिस्सा लेने वाले उम्मीदवारों की तादाद 38 से बढ़कर 126 हुई। रिपोर्ट में मजीद बताया गया कि 58 अरकान ने पार्लियामेंट जहरीली तकारीर के मुकदमात का सामना कर रहे हैं। इसमें मगरबी बंगाल के सबसे ज्यादा हैं। खवातीन पर मजालिम और रेप के केसेस पर मुल्क भर में जारी गम व गुस्से की लहर के दौरान मालूम हुआ है कि केरला में इस साल असमत रेजी के 1500 केसेस दर्ज किए गए। अलावा इसी मुद्दत के दौरान औरतों के जिस्मानी आजा के साथ छेड़छाड़ के 3,351, अगवा के 167, आम छेड़छाड़ के 39, जोड़े घोड़े की रकम के लिए अम्बाद के 6 और शौहर के मजालिम के 2019 केसेस दर्ज हुए। केरला विमेंस कमीशन की सदनशीन MC जोसेफिन ने कहा कि फास्ट ट्रैक कोर्ट्स और मुकदमात की आजलाना यकसुई के अलावा आवामी शऊर की बेदारी के जरिए औरतों पर मजालिम के वाकयात को रोका जा सकता है। उन्होंने बताया कि दूसरी रियासतों के मुकाबले में केरला में वाकयात पर फौरी मुकदमा दर्ज किया जाता है। गुज़श्ता 6 माह के दौरान खवातीन को जिंदा जला देने के 5 वाकयात पेश आए।
लोकसभा में कल रात देर गए शहरियत तरमीमी बिल को 293 वोटों की अक्सरियत से मंजूर कर लिया गया, जबकि 82 अरकान ने मुखालिफत में वोट डाले। मरकजी में दाखिला अमित शाह ने कल मुबाहस पर अपना जवाब देते हुए इद्दा किया कि इस बिल को 130 करोड़ हिंदुस्तानियों ने तौसीक की है और कहा कि ये मुखालिफ मुसलमान नहीं है। इस बिल से पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान के अकलियतों को फायदा होगा। शुमाल मशरकी इलाकों के आवाम के खदशात को दूर करने की कोशिश करते हुए वज़ीर दाखिला ने कहा कि नरेंद्र मोदी हुकूमत इस इलाके की तहजीब, सकाफत और रिवाज की हिफाजत करने की पाबंद है। उन्होंने बताया कि मणिपुर को इनर लाइन परमिट हुकूमत में तब्दील किया जाएगा और मौजूदा कानून का इस पर इतलाक नहीं होगा। उन्होंने कहा कि घुसपैठियों और पना गजीनों में फर्क को महसूस करना चाहिए। इस बिल में मुल्क में बसने वाले किसी भी शहरी के हकूक नहीं छीने जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान ने आज़ादी के बाद साबिक वज़ीर-ए-आज़म मनमोहन सिंह और साबिक नायब वज़ीर-ए-आज़म एल के आडवाणी को ऐसी बुनियाद पर शहरियत दी थी। उन्होंने जोर देकर कहा कि ये कानून मुसलमानों के खिलाफ नहीं है। शुद्धि के अध्य दिन मत विभाजन परिणाम इस प्रकार है। पक्ष में 9494, विपक्ष में 304, संशोधन संख्या 4 अस्वीकृत हुई। विनायक राय राव जी संशोधन संख्या 7 नहीं। श्री एम आरिफ संशोधन संख्या 10 मुइंग स्पष्ट है कि एम आरिफ द्वारा प्रस्तुत संशोधन संख्या 10 को स्वीकृत किया जाए। जो सदस्य इसके पक्ष में हां कहें, जो सदस्य विरोध में ना कहें, मेरे विचार में निर्णय ना वालों के पक्ष हुआ, ना वालों के पक्ष हुआ, संशोधन अस्वीकृत हुआ। शशि थरूर जी संशोधन संख्या 13 और 14। Sir, I'm pleading with the government to listen to their ally, the Akali Dal, and remove their religious things and just talk about persecuted minorities. I'm moving, sir. Shashi Sarudar, aap sadasya sankhya 13 aur 14 ko swikrit kiya jaye. Jo sadasya iske paksh mein haan kahein, jo sadasya virodh mein na kahein, mere vichar mein nirnay na walon ke paksh mein hua, na walon ke paksh mein hua, sanshodhan swikrit hua. N.K. Premchandra, sadasya sankhya 17 aur 18. Sir, I'm moving amendment number 17 and 18. प्रश्न है कि एनके प्रेमचंद्र द्वारा प्रस्तुत संशोधन संख्या 17 और 18 को स्वीकृत किया जाए। जो सदस्य इसके पक्ष में आ गए, जो सदस्य विरोध में ना गए, मेरे विचार में निर्णय ना वालों के पक्ष में हुआ, ना वालों के पक्ष हुआ, संशोधन अस्वीकृत हुआ। श्री बी मताप जी संशोधन संख्या 20। सर, द बिल टिपिकली बेसिस ऑन रिलीजियस परसिक्यूशन विच डज नॉट फाइंड मेंशन इन द बिल इटसेल्फ, इट इज इन द ऑब्जेक्ट्स एंड स्टेटमेंट्स। माई अमेंडमेंट वॉज इसको बिल के अंदर ले आइए तो अच्छा रहेगा आगे बढ़ने के लिए। आई प्रेस माई अमेंडमेंट। मान्यवर, बिल के अंदर जो जिन लोगों को यहां रहने के लिए मुक्ति दी गई है उन लोगों को कहा है, और मुक्ति देने का जो आदेश है उसके अंदर धार्मिक प्रताड़ना उल्लेखित है। जिन लोगों को लॉन्ग टर्म वीजा दे दिया गया है उन लोगों को ये मिलेगा ऐसा कहा है। लॉन्ग टर्म वीजा मतलब रहने की परमिशन दी, और वो आदेश के अंदर धार्मिक प्रताड़ना इटसेल्फ है ही है, इसलिए दोबारा इसको इंगित करने की जरूरत। प्रश्न है, श्री बी मेहताब द्वारा प्रस्तुत संशोधन संख्या 20 को स्वीकृत किया जाए। जो सदस्य इसके पक्ष में आ गए, जो सदस्य विरोध में ना गए, मेरे विचार में निर्णय ना वालों के पक्ष हुआ, ना वालों के पक्ष हुआ, संशोधन अस्वीकृत हुआ। के सुरेश संशोधन संख्या 21। प्रश्न है कि के सुरेश द्वारा प्रस्तुत संशोधन संख्या 21 को स्वीकृत किया जाए। जो सदस्य इसके पक्ष में आ गए, जो सदस्य विरोध में ना गए, आपस में तय कर लो। हाँ, कल्याण जी समझा दो इनको। हाँ, दोबारा पढ़ दें, दोबारा पढ़। प्रश्न है कि के प्रश्न है कि के सुरेश द्वारा प्रस्तुत संशोधन संख्या 21 को स्वीकृत किया जाए। जो सदस्य इसके पक्ष में हां कहें, जो सदस्य विरोध में ना कहें, मेरे विचार में निर्णय ना वालों के पक्ष हुआ, ना वालों के पक्ष में संशोधन अस्वीकृत हुआ। श्री असाउद्दीन ओवैसी जी संशोधन संख्या 23। आई एम मूविंग द अमेंडमेंट एंड ऑल्सो आस्किंग फॉर डिविजन ऑल्सो।
प्रश्न ये कि श्री असाउद्दीन ओवैसी द्वारा प्रस्तुत संसद संख्या 23 को स्वीकृत किया जाए। जो सदस्य इसके पक्ष में हां गए, जो सदस्य विरोध में ना गए, लॉबी ऑलरेडी क्लियर है। प्रश्न ये कि असाउद्दीन ओवैसी द्वारा प्रस्तुत संसद संख्या 21 को स्वीकृत किया जाए। जो सदस्य इसके पक्ष में हां गए, जो सदस्य विरोध में ना गए, मेरे विचार मत विभाजन। एक मिनट शांति, महासचिव को सुने। Please keep quiet, otherwise you won't be able to hear the sound of the gong. So I am starting the procedure of voting of division. द्वारा प्रस्तुत संख्या 26 से 28 को स्वीकृत किया जाए। जो सदस्य इसके पक्ष में हां गए, जो सदस्य विरोध में ना गए, मेरे विचार में निर्णय ना वालों के पक्ष में संशोधन अस्वीकृत हुआ। श्री के सुधाकरण संशोधन संख्या 32। प्रश्न के सुधाकरण द्वारा प्रस्तुत संशोधन संख्या 32 को स्वीकृत किया जाए। जो सदस्य इसके पक्ष में आ गए, जो सदस्य विरोध में ना गए, मेरे विचार में निर्णय ना वालों के पक्ष में संशोधन अस्वीकृत हुआ। श्री रितेश पांडे संशोधन संख्या 33। ये सरकार जो जिन्ना की विचारधारा से जुड़ी हुई है और टू नेशन रितेश पांडे द्वारा प्रस्तुत संख्या 36 को स्वीकृत किया जाए। जो सदस्य इसके पक्ष में आ गए, जो सदस्य विरोध में ना गए, मेरे विचार में निर्णय ना वालों के। एक हजार से ज्यादा साइंसदानों और स्कॉलर्स ने शहरियत तरमीमी बिल को वापस लेने का मुतालबा किया है। वाजह रहे कि 7 घंटों की तवील मुबाहिस के बाद कल रात लोकसभा में इस बिल को मंजूरी दे दी गई थी, जिसके तहत पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान के तमाम गैर मुस्लिम पना गजीनों को हिंदुस्तानी शहरियत आसानी से मिल जाएगी। इसी दौरान आसाम में इस बिल की मुखालिफत करने वालों ने बंद मनाया और उसके दौरान बंद मनाने वालों की पुलिस के साथ झड़प भी हुई। साइंसदानों ने कहा कि हमारे दस्तूर में तमाम मजाहब वालों के साथ यकसां सुलूक और इंसाफ की जमानत दी गई है। बिल में मजहब के इस्तेमाल से दस्तूर की बुनियाद हिलकर रह जाएगी। उन्होंने इस बात का अंदेशा जाहिर किया कि मुसलमानों को इस बिल से खारिज करने से वहदानियत, सालमियत और जमहूरी ढांचे को नुकसान पहुंचेगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको यहाँ सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करिए और सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक करिएगा, जिससे कि आपको ताजा अपडेट मिलते रहें।